रोल। तो मौजूद हमारे साथ 8 महीने से मौजूद है। आज मौजूद ये मॉक ड्रिल जो है शासन के निर्देश में और 1 जनवरी को जनपद में मॉक ड्रिल की जाएगी 6 बजे से। ब्लैकआउट का सूचना दिया गया है। उसमें जैसे माना जाता है आपातकालीन स्थिति है, कोई हवाई हमला हुआ है, कोई ऐसी घटना घटी तो यहाँ के लोगों को किस प्रकार से बहाल करना है, तो उसी के तहत हमने जो स्थान का चयन किया था वो मेडिकल कमीशन लाइट पहले ऑफ करवानी है और जो गाड़ियाँ रास्ते पर चल रही होंगी उनकी गाड़ियों के हेडलाइट बंद करा दी है।